की लाली किचन में आपका स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ अपने लिए चाय, फैंटास्टिक चाय। मेरी ये देखो, इसकी चाय के इंग्रेडिएंट्स क्या हैं। रोज के पत्ते, ये इलायची हो गई, लौंग हो गई, काली मिर्च, दालचीनी पाउडर, जायफल, तुलसी, अदरक और ये है मुलैठी। मेरे पास पुदीना का पत्ता नहीं है, नहीं मैं वो भी डालती हूँ। और अब मैं बना रही हूँ 1 कप चाय। उसके लिए हमें 1 कप पानी लेना है। ये मैंने 1 कप पानी लिया है। इसमें मैं डाल रही हूँ अदरक, मुलैठी, रोज के पत्ते, इलायची, लौंग, ये डाल दी मैंने काली मिर्च, सिनेमन पाउडर, जायफल और लास्ट में मेरी तुलसी। अभी देखो, इसको उबलने के बाद ना कलर देखो, अभी बिना चाय की पत्ती के ही कितना प्यारा कलर आ रहा है। ये मैंने ली चाय की पत्ती, सिर्फ चाय की पत्ती थोड़ी सी डाल रही हूँ मैं चाय की पत्ती थोड़ा कम डालती हूँ, लेकिन देखना कलर कितना प्यारा आएगा। मैं देसी खांड यूज़ करती हूँ, चीनी नहीं करती, तो देसी खांड 2 कप में 1.25 चम्मच बस। एक कप पानी था तो 1 कप दूध डाल रही हूँ। अब इसको उबलने दो, उबलो। इसी हिसाब से पीते हो। आपको डार्क पीनी है तो आप थोड़ा और उबाल लो, आपको चाय की पत्ती थोड़ी ज़्यादा डालनी है वो डाल लो। मैं यही इसी हिसाब से पीती हूँ चाय। देखो कितनी अच्छी खुशबू आ रही है चाय में। ये मेरी चाय उबल गई, अब मैं इसको स्टेन कर रही हूँ। ये मेरी चाय रेडी हो गई है और अब मैं स्टेन कर रही हूँ इसको। छंजा भाई छंजा चाय, वाओ! ये देखो पूरी 1 कप बनी है। आप ये मत कहना कि मैं अपनी अपनी खीर कोई ख़राब नहीं बताता, है ना। लेकिन सच्ची में आप बना के देखिए, आपको मुलैठी का भी इसमें फ्लेवर आएगा, रोज़ का भी आएगा, सब फ्लेवर आ रहे हैं। बहुत अच्छी बनी। यस।